हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल नंदिनी होम किचन। चलिए आज हम बनाएंगे चावल के आटे का दाल भरी पूड़ी। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार बन के रेडी होते हैं। एक बार खाइए, बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही क्रंची। जैसे कि आप सब देख सकते हैं कितना अच्छा बना है, कितना अच्छा कलर आया है। जैसा देखने में उससे ज़्यादा खाने में अच्छा है। चलिए अब हम इसका रेसिपी जानते हैं। यहाँ हमने पानी, सबसे पहले पानी गर्म होने के लिए डाल दिया। पानी में अच्छे तरीके से उबाल आ जाएगा। जैसे कि आप सब, यहाँ पर मैंने 2 कप चावल के आटे लिए और ये है कुछ कस्तूरी मेथी। उसको अच्छी तरीके से हाथ पर क्रश करके हम इसमें डाल देंगे और हल्का साथ में नमक। जैसे कि आप सब देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार पूड़ी बन के रेडी होती है। दाल वाली बिहार का स्पेशल पूड़ी, चावल दाल का भरी पूड़ी बहुत ही मज़ेदार बनकर रेडी होती है। चलिए अब हम आगे प्रोसेस करते हैं। यहाँ देख सकते हैं अब हमारा पानी अच्छी तरीके से गर्म हो गया है। हम कप की सहायता एक कप में लेके थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। गर्म पानी से ही एकदम अच्छे तरीके से उबाल आ जाए पानी में, तभी आप आटा गूंनिएगा चावल का आटे को। ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके हम डालेंगे, इकट्ठा नहीं डालेंगे, इससे आटा थोड़ा बहुत गीला हो सकता है। इसलिए हम थोड़ा थोड़ा करके हल्का हल्का पानी डाल के इसको चम्मच की सहायता से मिलाते चलेंगे। यहाँ देखिए थोड़ा थोड़ा करके मैं डाल रही हूँ और धीरे धीरे इसको अच्छे तरीके से मिक्स करते जाऊँगे। एक अच्छा सा इसका डो तैयार करेंगे। चलिए हम इसको अच्छे तरीके से पहले मिलाएंगे, धीरे धीरे इसी टाइप से आप मिलाते रहिएगा। बहुत ही आसान है, बहुत ही जल्दी ये पूड़ी बनकर रेडी होती है। खाने में तो बहुत ही टेस्टी, एक और बनाइएगा बार बार खाने का मन करेगा। बहुत ही मज़ेदार पूड़ी बन के रेडी होती है। जैसे कि यहाँ देखिए सारे पानी ऑब्जर्व कर लिया है। इसको अब हम हाथों की सहायता से अच्छी तरीके से मसल के इसको गूंद लेंगे, जिससे बहुत ही सॉफ्ट हो जाए। जितना ये चावल के आटे में पानी थोड़ा ज़्यादा लगता है, अच्छी तरीके से इसको हाथों से मसल के कर लेंगे। यहाँ मैंने दाल ले लिए हैं, अच्छी तरीके से इसको पीस लिया है। जैसे कि आप सब देख सकते हैं चना की दाल है। और अब हम इसका पूड़ी बनाएंगे। चने की दाल को अच्छी तरीके से मैंने उबाल के उसमें एक लहसुन और एक लाल मिर्च और नमक डाल के उबाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्सी में पीस लिया। अब हम इसको में भर के बनाएंगे, जैसे कि आप सब देख सकते हैं। चलिए यहाँ हम इसका रेसिपी जानते हैं। थोड़ा थोड़ा करके इसको भरेंगे अच्छी तरीके से डाल के। एक अच्छा सा, जैसे हम आटे में भर के बनाते हैं वैसे चावल के आटे की पूड़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। जैसे कि देख सकते हैं उंगली की सहायता से इसको दबा दबा कर अच्छे तरीके से भर लेंगे। जैसे देखिए बिल्कुल इसी टाइप से आप कीजिएगा। यहाँ देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से भर जाता है, कोई मेहनत वाली काम नहीं है, बहुत ही आसान तरीके से ये बन जाता है। यहाँ देखिए दोनों हथेली की मदद से इसको दबाते हुए, या तो आप ऐसे भी कचौड़ी की तरह छान सकते हैं। मैं इसको हल्का बेलन की सहायता से बेल के बनाऊंगी। अच्छे तरीके से बेल लेंगे, जैसे कि आप सब देख सकते हैं। अगर हल्का फटे तो उसको हाथों की सहायता से उसको चिकना कर लेंगे। जैसे ये देखिए यहाँ मेरा पूरी एक बनकर रेडी हो गया। चलिए अब दूसरा बना के दिखाती हूँ। बहुत ईजी तरीके से ये बनकर रेडी होता है, खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। यहाँ देखिए फिर मैंने एक अच्छी तरीके से थोड़ी छोटा सा एक लोई कट कर लिया है और इसको हाथों से चिकना करते हुए अब इसका शेप दे देंगे। बिल्कुल इसी तरीके से बनाइएगा, बहुत ही जल्दी और बहुत ही इजी तरीके से बनकर ये रेडी हो जाता है। यहाँ मैं दाल डाल रही हूँ, ये देखिए। चलिए अब हम इसको उंगली से दबाते हुए अच्छे तरीके से इसको एक शेप दे देंगे और इसको अच्छी तरीके से चिकना कर देंगे। ये देखिए चलिए अब इसको भी हम बेल लेंगे। आप चाहे तो ऐसे भी छान सकते हैं। देखिए कितना अच्छे तरीके से ये बिला गया, ये बिल्कुल नहीं फटा, बहुत ही अच्छी तरीके से बिलकर रेडी हो गया। चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। इस जैसे कि आप सब देखें कितना अच्छा और कितना मज़ेदार का बनकर रेडी हुआ है। यहाँ पर मैंने 2 पूड़ी बेल ली है। ऐसे ही करके सारी पूड़ियों को हम सबसे पहले बेल लेंगे। यहाँ मैंने रिफाइन ऑयल चढ़ा दिया। अब इसको गर्म होने के लिए अच्छी तरीके से, हमारा रिफाइन गर्म हो जाएगा
उसके बाद हम इसको छानेंगे। आप चाहे तो इसको सरसों तेल में भी छान सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे रिफाइंड में छान रही हूँ। देखिए धीरे धीरे इसको हाई फ्लेम पर नहीं पकाएंगे, इसको हम मीडियम लो फ्लेम पर पकाएंगे धीरे धीरे। इससे पूड़ियाँ बहुत ही खास्ता और बहुत ही अच्छा बनकर रेडी होता है। यहाँ देखिए अब हम इसमें एक और पूड़ी डाल देंगे, 2 इकट्ठा जितना आपका ऑयल है। अब चाहे तो एक एक करके भी छान के निकाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें 2 डाल रही हूँ। ये देखिए दोनों को अच्छी तरीके से पहले पका लेंगे और धीरे धीरे ये फूलना भी स्टार्ट हो गया है। धीरे धीरे फूल के बहुत ही क्रंची, बहुत ही मज़ेदार पूड़ी बन के यहाँ देखिए मैंने सारी पूड़ी को अच्छी तरीके से छान लिया और कितना मज़ेदार बनकर रेडी हो। इस रेसिपी को आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और कमेंट करके बताइए कि कैसा बना है। और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे चैनल्स को आगे शेयर कीजिए, नंदिनी होम किचन को। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू सो मच। ये और यहाँ पर देख सकते हैं आप चटनी और बैगन का भाजा के साथ इसको हमने एक प्लेट लगा दिया और सेवइयाँ। अगर आपको बैगन का भाजा का रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर एक बार कमेंट करके बताइए, या चटनी की रेसिपी चाहिए ज़रूर बताइए। थैंक यू एवरीवन फॉर वॉचिंग।